वेलकम टू पाक हेल्थ टिप्स। सिर्फ एक कप और नज़ला, खांसी, रेशा सब खत्म। रेशा और बलगम एक ऐसा मर्ज है जो इंसान की जिंदगी को तंग करके रख देता है। अक्सर लोगों के नज़ला, जुकाम और खांसी की बीमारी में बलगम की शिकायत बहुत होती है। ये सूरत हाल काफ़ी तकलीफ दे होती है। बड़े बुजुर्गों का कहना है कि बलगम की वजह से दिमाग और नज़र कमज़ोर होती है। इसीलिए आज मैं आपको रेशे और बलगम के खात्मे का एक आजमूदा इलाज बताऊंगा। इस नुस्खे की बदौलत आपकी बलगम, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और आवाज़ का बैठ जाना, गले में बलगम का फंस जाना, इन अमराज से हमेशा के लिए जान छूट जाएगी। रेशे और बलगम को ख़त्म करने के लिए इस नुस्खे में जो अज्जा इस्तेमाल होंगे उनमें शामिल हैं 1 गिलास पानी और 1 चम्मच आपने कलवंजी लेनी है। रेशे और बलगम को ख़त्म करने के लिए इस कारआमद नुस्खे को बनाने का तरीका ये है कि आप एक छोटा सा बर्तन ले लें। अब आप इसमें 1 गिलास सादे पानी का डालें। बर्तन में 1 गिलास सादे पानी का आपने डालना है। अब आप इसमें 1 छोटा चम्मच कलवंजी का शामिल करें। कलवंजी बहुत सी बीमारियों का बेहतरीन इलाज है। इसकी तासीर गर्म होती है। ये नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, रेशे और बलगम के अमराज के लिए मुफीद है। अब आपने करना ये है, इन दोनों अज्जा को मिक्स करके आप इस बर्तन को दरमियानी आंच में 5 से 7 मिनट चूल्हे पर रख दें और इसको पकाएं। 7 मिनट बाद आप इसका ढक्कन ढाँप दें और हल्की सी आंच पर दम लगा दें। तकरीबन 3 मिनट तक आप इसको दम पर रखें। जब इसका दम खोल दें, कलवंजी की चाय तैयार हो जाएगी। आप इसको किसी कप में डाल लें। जब चाय तैयार हो जाएगी, रेशे और बलगम से छुटकारा हासिल करने के लिए आपने कलवंजी की ये चाय 10 से 15 दिन रोजाना निहार मुंह पीनी है। कलवंजी की ये चाय मर्द और खवातीन, लड़कियां और लड़के सभी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको पीने से आपका रेशा और बलगम बिल्कुल खत्म हो जाएगा। कम उम्र बच्चों को ये नुस्खा इस्तेमाल ना करवाएं, सिर्फ बड़े लोग ही इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह आपके नाक और मुंह से बहने वाला बलगम बिल्कुल खत्म हो जाएगा। बाज़ औक़ात गले में बलगम अटकने की शिकायत होती है, वो शिकायत भी बिल्कुल खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों, अगर आपको ये नुस्खा पसंद आया तो लाजमी लाइक करें, शेयर करें। जज़ाकल्लाह खैर। नाजरीन, अगर आप इसी तरह हमारी वीडियो से मुस्तफ़ीद होना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी नई से नई मालूमाती वीडियोस आपको मिलती रहें। शुक्रिया।